एक घना जंगल था जहां एक छोटी सी नन्ही गिलहरी रहती थी। उसका नाम चिंकी था। चिंकी बहुत चंचल और समझदार थी। वो हर दिन पेड़ पर चढ़ती, फल खाती और नए नए जानवरों से दोस्ती करती। एक दिन जंगल में एक अजीब सी आवाज सुनाई दी। सब जानवर डर गए। शेर बोला, शायद कोई राक्षस आ गया है। सब अपने अपने घरों में छुप गए, लेकिन चिंकी ने सोचा, मैं देखती हूँ कि असली बात क्या है। वो धीरे धीरे उस आवाज की तरफ गई। जैसे ही वो पास पहुंची, उसने देखा कि एक छोटा भालू झाड़ी में फंस गया है और मदद के लिए चिल्ला रहा है। चिंकी ने तुरंत बंदर और हिरन को बुलाया। मिलकर सब ने भालू को बाहर निकाला। भालू बोला, मैं तो बस रास्ता भूल गया था, धन्यवाद दोस्तों। शेर और बाकी जानवर भी आए और शर्मिंदा हुए कि बिना देखे डर गए थे। उस दिन सब ने सीखा, पहले सच्चाई जाननी चाहिए, फिर फैसला करना चाहिए। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो दिल से लाइक करो, प्यार से सब्सक्राइब करो और कमेंट में बताओ सबसे प्यारा हिस्सा कौन सा था।